एक योगी था जिसने वर्षों तक तपस्या की थी ये सन्नाटे में बिल्ली देवी की आराधना करते हुए। और देवी प्रसन्न हुई ने उन्होंने उसे वरदान में दी तीन बेटियां। पहली बेटी जो हवा और आकाश की देवी बनी, दूसरी धरती पर चलती फूलों की तरह शांत, तीसरी जल की हानि जिसकी आंखों में समंदर की गहराई थी। पर जहां सौंदर्य होता है वहां ईर्ष्या भी जन्म लेती है। एक दिन एक चुड़ैल ने जलन में आकर एक राक्षस को जगा दिया, ऐसा राक्षस जो तीनों देवियों को खत्म कर सकता था। बिल्ली देवी कांप उठी और अब वो खुद उतरने वाली हैं अपने बच्चों की रक्षा के लिए। आगे क्या हुआ वो जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करो, क्योंकि ये कोई कल्पना नहीं, ये भविष्यवाणी है।